नमस्कार। YouTube चैनल स्वस्थ जीवन स्वस्थ विचार में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, जब कभी भी कफ कोल्ड सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हो जाती है तो न जाने बहुत सारे परहेज हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हमको बताने लगते हैं। वो भी बिल्कुल ठीक बात बताते हैं। और जब भी श्वसन तंत्र से रिलेटेड, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उससे रिलेटेड, नाक से लेकर के जो गले तक होते हुए और हमारे फेफड़ों तक का जो सिस्टम है श्वसन तंत्र, उससे रिलेटेड जब भी कोई दिक्कत होती है तो हमको बहुत सावधानी रखनी पड़ती है। कई सारी चीजें ऐसी होती है जिनको अवॉइड करना चाहिए। तो मित्रों, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत फायदेमंद है, खास तौर से उन लोगों के लिए जिनको कफ कोल्ड, नजला, जुकाम, साइनस, एलर्जी, छींके आना और या फिर जो फेफड़ों से रिलेटेड कोई दिक्कत है। ऐसे लोगों को किन किन फूड आइटम को नहीं खाना चाहिए, आज हम इस वीडियो में आपसे चर्चा करेंगे। मित्रों, कुछ 10 ऐसे फूड आइटम्स हैं या फिर उनको आप 10 ऐसी सावधानियां कह लीजिए जो आपको हमेशा रखनी चाहिए। ये जो फूड आइटम मैं आपको बताने अब जा रहा हूं, इन फूड आइटम्स को आपको बिल्कुल नहीं खाना है अगर आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड, श्वसन तंत्र से संबंधित कोई बीमारी है, कफ कोल्ड, नजला, जुकाम, साइनस, सर्दी जुकाम जैसी कोई समस्या है, तो आपको ये 10 फूड आइटम नहीं खाने चाहिए। तो वीडियो को पूरा देखें, ये वीडियो आपके लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। मित्रों, जब भी आपको कफ कोल्ड या फिर श्वसन तंत्र से रिलेटेड कोई परेशानी हो तो सबसे पहला फूड आइटम आपको नहीं खाना है, वो है दही और खीर। इन दोनों को आपको प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपका कफ बढ़ता है, यहां तक कि दही खाने से प्रकोपित भी हो सकता है। दूसरी बात, आपको आइसक्रीम, फ्रिज का पानी, कोल्ड ड्रिंक्स और बर्फ जो आइस होती है उसका उपयोग किसी भी रूप में नहीं करना चाहिए क्योंकि ये फाइनली आपके फेफड़ों को तकलीफ देगी, आपको और ज्यादा दिक्कत होना शुरू हो जाएगी। आपका नाक जो है वो पूरा जाम हो जाएगा, गला खराब हो जाएगा और आपको कफ कोल्ड और ज्यादा बढ़ सकता है। इस बात का आपको ध्यान रखें। फिर आता है, अगर आप बहुत ज्यादा फास्ट फूड और जंक फूड खाते हैं, बाजार में या फिर रेस्टोरेंट में कई सारे तरह तरह के जंक फूड मिलते हैं जो आपको नहीं खाना चाहिए, तो उस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि आपको फास्ट फूड, जंक फूड नहीं खाना चाहिए। फिर आप अगर बहुत ज्यादा खट्टी चीजें जैसे इमली है, अचार है, इनका उपयोग करते हैं तो कफ कोल्ड में ये चीजें आपको परेशान कर सकती है। इस बात का ध्यान रखें मित्रों, आपको बहुत ज्यादा खट्टी चीजें नहीं खानी चाहिए। फिर है बहुत ज्यादा तली हुई ऑयली चीजें, जिनको तेल में बहुत उबाल करके बहुत ज्यादा उनको ऑयली कर दिया जाता है। ऐसी चीजें आपको नहीं खानी चाहिए क्योंकि पहले से ही आप कफ कोल्ड और आप इस गले की खराबी से परेशान हैं। ऊपर से जब आप ऐसी ऑयली चीजें, ज्यादा तेल में तली हुई भुनी हुई चीजें खाते हैं तो आपकी परेशानी और बढ़ सकती है। इनको आपको नहीं खाना चाहिए। फिर बहुत ज्यादा ठंडी जो चीजें होती है जैसे ठंडा पानी पीना। जब भी आपको कफ कोल्ड की परेशानी हो, श्वसन तंत्र से रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम हो, नाक जाम हो रहा हो, गला खराब हो रहा हो, खांसी हो रही हो, आपको फ्रिज का पानी या ठंडा पानी जो होता है वो नहीं पीना है और बहुत ज्यादा ठंडे वातावरण में भी आपको नहीं रहना है। इस बात का आपको ध्यान रखें। जब भी आप बाहर जाएं तो फिर आप पोल्यूशन वाले एरिया में नहीं जाएं, जहां आपको बहुत ज्यादा धूल, मिट्टी, धुआं जहां रहता है, जहां आपको सांस लेने में दिक्कत आ जाए, ऐसे वातावरण में नहीं जाएं। आप किसी अच्छे और स्वस्थ वातावरण में जाएं, ये आपके लिए ठीक रहेगा। तो ये एक और सावधानी आप रखें कि बहुत ज्यादा धूल, धुआं, पॉल्यूशन है, वहां पर आपको नहीं जाना है। उसको भी आपको उसको इंटैक्ट नहीं करना है, अपने भीतर नहीं आने देना है। फिर आप अगर नमी वाले वातावरण में रहते हैं, जहां बहुत नमी है, जैसा कि बरसात के मौसम में नमी आ जाती है, उस टाइप की नमी रहती है, क्योंकि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे
जो एरिया है वहाँ कई बार अचानक बारिश आती रहती है, तो वहाँ पर नमी बहुत ज़्यादा रहती है। अगर आपके घर में या आपके आसपास बहुत नमी है तो ऐसे वातावरण में भी आप नहीं रहें, क्योंकि नमी में बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया, ऐसे फंगस, ऐसे वायरस पैदा हो सकते हैं जिससे जो आपके शरीर में किसी भी रूप से प्रवेश कर सकते हैं, किसी भी प्रकार से प्रवेश कर सकते हैं। तो वहां पर आपको नहीं रहना, आपको एक खुले और एक बहुत स्वस्थ, बहुत अच्छे स्वच्छ वातावरण में आपको रहना चाहिए। जो चिकनाई वाली चीजें होती हैं जिनमें बहुत अधिक मात्रा में फैट होता है, जैसे कि मलाई, मक्खन, जो आप ये बटर वगैरह यूज करते हैं, जो मक्खन आप खाते हैं या फिर मलाई का उपयोग करते हैं, या बहुत अधिक मात्रा में आप चिकनाई वाली चीजें जैसे घी का उपयोग ज्यादा करते हैं, तो आपको सावधान हो जाना चाहिए। मित्रों, अधिक चिकनाई वाली चीजें, अधिक फैट वाली चीजें खाना भी कफ, कोल्ड या फिर जो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है उनमें अच्छा नहीं माना जाता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। फिर स्ट्रेस ना लें, जो कि सभी बीमारियों में मैं आपको बताता हूं कि तनाव नहीं लेना है, टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप बहुत ज्यादा तनाव लेंगे, स्ट्रेस लेंगे, तो आपके हार्मोन डिस्टर्ब हो जाएंगे और जो ये कफ जो है वो और ज्यादा धीरे धीरे बिगड़ना शुरू हो जाएगा। एक और आखिरी बात मैं आपको बता दूं कि जिनको भी कफ, कोल्ड, नजला, साइनस, जुखाम, ये जो नाक बंद हो जाना, छींके आना है, या फिर यहाँ पर अपने जो ये साइनस के एरियाज है यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में कफ जमा हो जाता है, गले में कफ है, बहुत सर्दी जुखाम हो रहा है, खांसी हो रही है, फेफड़ों से रिलेटेड कोई दिक्कत है, तो वो लोग दिन में नहीं सोएं। दोपहर में लोग खाना खा करके जब रेस्ट करते हैं तो रेस्ट करना ठीक है, लेकिन नींद नहीं निकालना है, इस बात का ध्यान रखना। तो दिन में सोना कफ रोगों में अच्छा नहीं माना जाता है। तो ये सारी सावधानियां, ये जो मैंने आपको 10-12 जो सावधानियां, जो फूड आइटम बताए हैं, उनको आप जरूर ध्यान रखें। अगर आप ये फॉलो करते हैं, इन बातों का ध्यान रखते हैं, तो धीरे धीरे आप देखना आपकी जो ये प्रॉब्लम्स है वो धीरे धीरे ठीक होना शुरू हो जाएगी। मित्रों, वीडियो कैसा लगा? आप अपने कमेंट्स, अपने अनुभव, अपने विचार मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे चैनल का उद्देश्य है आप तक स्वास्थ्य से संबंधित सही और सटीक जानकारियां पहुंचाना। मित्रों, तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। बहुत जल्दी मैं आपके सामने एक और नया वीडियो लेकर के आऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।